हेलो स्टूडेंट्स, एम्पिरिकल इंस्टीट्यूट के इस एप्टीट्यूड वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे मिश्रण के पार्ट 2 के क्वेश्चंस। यदि आपने पार्ट 1 के क्वेश्चन अभी तक नहीं पढ़े हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर के उस वीडियो को आप देख सकते हैं। उसमें सारे बेसिक कॉन्सेप्ट मैंने मिश्रण के बताए हैं, सबसे पहले उसे देखिएगा, तब आपको इस वीडियो का ज़्यादा फायदा मिलेगा। चलिए शुरुआत करते हैं। दूध और पानी के 60 लीटर मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात 2:1 है। कितना पानी और मिलाया जाए कि यह अनुपात 2:1 हो जाए। तो देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन को कैसे करेंगे। पहले स्टेटमेंट से हमें क्या पता चल रहा है, दूध और पानी का कुल मिश्रण कितना है, 60 लीटर। तो हमने माना दूध यानी मिल्क और पानी यानी वाटर, M+W, M फॉर मिल्क, W फॉर वाटर। मिल्क और वाटर का मिला करके मिश्रण जो है वो 60 लीटर दिया गया है। अब यहाँ पर दूसरे स्टेटमेंट में ये कहा गया है आगे कि यह दूध और पानी का अनुपात 2:1 के अनुपात में है। तो देखिए यहाँ पर दूध और पानी का ये अनुपात जो दिया गया है ये 2:1 में है। अब इस बात को आप ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर आपके पास में एक योग की राशि है और एक अनुपात की राशि है। तो इस प्रकार से हम एक का हिस्सा निकाल सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम मिल्क का हिस्सा निकालेंगे तो मिल्क के समतुल्य अनुपात 2 है, तो हम 2 को ऊपर रखेंगे, कुल राशि से गुणा करेंगे जो कि 60 लीटर दी गई है, और नीचे दोनों अनुपातों को जोड़ देंगे क्योंकि हमें योग की राशि दी गई है। तो 2:1। इस प्रकार से मिल्क का जो हिस्सा आएगा वो 2/3 गुणा में 60 इस प्रकार से आ जाएगा। अब मैं यहाँ 3 से ये कैंसिल करता हूँ तो 20 बार जाएगा। इस प्रकार से मैं निकाल सकता हूँ कि मिल्क जो है वो 40 लीटर है, यानी दूध 40 लीटर है। अब देखिए यदि आपके पास में मिल्क का हिस्सा आ गया है यानी कि वो 40 लीटर है, तो आप ये कह सकते हैं कि 60 लीटर में 20 लीटर अब पानी होगा, क्योंकि इन दोनों का योग ही 60 लीटर बनेगा। आगे बढ़ते हैं। अब आपको प्रश्न में आगे ये कहा गया है कि कितना पानी और मिलाया जाए, यानी कि इस मिश्रण के अंदर 60 लीटर में अब और कितना पानी मिलाया जाए कि अनुपात बदल करके 1:2 हो जाए। अब देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन में हम क्या करेंगे, अनुपात M/W का ही रहेगा, M/W का ही रहेगा। यहाँ पर दूध में कोई मात्रा बढ़ाने की बात नहीं हो रही, इसका मतलब वो 40 लीटर ही रहेगा जो कि हम पहले निकाल चुके हैं। अब यहाँ पर आपको कहा गया है कि इस पानी के साथ में कुछ और मात्रा में पानी मिलाना है। तो पहले से ही हमारे पास में 20 लीटर पानी था। इस 20 लीटर पानी में हमने माना कि Q क्वांटिटी का पानी हम मिलाएंगे, जिससे कि यह अनुपात 1:2 हो जाएगा। अब इस इक्वेशन को हमें सॉल्व करना है। देखिए यहाँ पर ये दो इक्वेशंस इस प्रकार से बराबर के साथ लिखी गई है। इसको हम ऐसे सॉल्व करेंगे, 2 40 के साथ गुणा हो जाएगा तो ये 80 हो जाएगा, और 20 प्लस Q, जो Q क्वांटिटी है वाटर की, हमने Q लिया है इसलिए ये 1 से गुणा हो जाएगा। तो यहाँ पर आ जाएगा 20 प्लस Q। इसका मतलब कि इस 20 को आप 80 से घटा दीजिए तो Q क्वांटिटी जो हो जाएगी वो 80 - 20 यानी कि 60 लीटर हो जाएगी। इसका मतलब कि आपको 60 लीटर पानी मिलाना पड़ेगा, जो कि ऑप्शन डी पे दिया गया है। तो मैं उम्मीद करता हूं ये आपको समझ में आ गया होगा। हम हर एक क्वेश्चन को बेसिक से ही करने की अप्रोच यहाँ पर रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, दूध और पानी के 40 लीटर मिश्रण में 10% पानी है। अब देखिए ये थोड़ा अप्रोच हमें यहाँ बदलना पड़ेगा। दूध और पानी का 40 लीटर मिश्रण आपको दिया गया है। तो सबसे पहले तो हम ये जानते हैं कि मिल्क और वाटर का कुल योग जो है आपके पास में जो दिया गया है वो 40 लीटर है। तो ये पहली इक्वेशन तो हमें यहाँ से मिल गई। आगे बढ़ते हैं। उसमें ये कहा गया है कि मिश्रण में 10% पानी है। अब इसे हम समझ लेते हैं कि इसका मतलब क्या होता है। देखिए यहाँ पर ये जो कुल मिश्रण है 40 लीटर का, अब देखिए इस 40 लीटर में मिल्क और वाटर दोनों मिलकर के बने हैं। तो ये 40 लीटर में हमें कहा गया कि 10% जो है वो वाटर है, तो बचा हुआ 90% मिल्क ही होगा, ये हमें समझना होगा। अब एक काम करें आप कि यहाँ पर 40% का 10% निकाल लीजिए। तो 40% का 10% 4 लीटर होता है। इसका मतलब 4 लीटर इसमें पानी है, और 40 लीटर का 90% निकालेंगे तो वो 36 निकल जाएगा। इसका मतलब हमने यहाँ पर निकाल लिया कि मिल्क 36 लीटर है और 4 लीटर पानी है। किस प्रकार से, प्रतिशत के आधार पर। अब हम आगे बढ़ते हैं। हमें दोनों की क्वांटिटी इंडिविजुअली पता हो गई है। अब प्रश्न में ये कहा गया इसमें कितना पानी मिलाया जाए, पिछले वाले क्वेश्चन के अनुसार ही होगा। अब हमारे पास में मिल्क और वाटर की क्वांटिटी आ चुकी है, जो कि मिल्क की क्वांटिटी है 36 लीटर। लेकिन यहाँ पर हम 36 में कोई बदलाव नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमें कहा गया है पानी मिलाना है। हमें मालूम है पहले से ही पानी 4 लीटर था, इसमें और पानी मिलाएंगे मतलब हम Q क्वांटिटी पानी मिलाएंगे, हमने ये मान लिया। अब इसे मिलाने पर जिससे मिश्रण में पानी की मात्रा 20% रह जाए। इसको फिर से समझिएगा कि यहाँ पर 100% मिश्रण में से यदि 20% पानी रह जाएगा तो बचा हुआ मिल्क का प्रतिशत कितना होगा, तो 80%। इसका मतलब यहाँ पर अगले मिश्रण में
80% जो होगा मिल्क होगा और 20% जो हो जाएगा पानी हो जाएगा। इस प्रकार से इस इक्वेशन को हम सॉल्व कर लेते हैं तो यहाँ पर आ जाएगा 36/4 धन क्यू, जो कि आपको निकालना है 80/100। ये 20 से टोटल 4 बार कैंसिल हो जाएगा, आपके पास अनुपात आ जाएगा 4:1। अब इस इक्वेशन को सॉल्व कर लीजिए। यहाँ पर ये इक्वेशन हो जाएगी, इस 1 का गुणा 36 में करिएगा तो ये 36 आ जाएगा। इस 4 धन क्यू का गुणा 4 से करिएगा, तिर्यक गुणा, तो यहाँ पर 4 धन क्यू। अब इसे आप सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर 36 आ जाएगा, 4 चौक 16 हो जाएगा और यहाँ 4 क्यू आ जाएगा। इस 16 को 36 से घटाएंगे तो 20 आएगा। यहाँ पर 4 क्यू बचा है, इस 4 से इसको काटेंगे तो 5 आ जाएगा। इस प्रकार से हमारे पास क्यू क्वांटिटी आ गई 5 लीटर, यानी कि यहाँ पर सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए 5 लीटर। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में आ गया होगा, वरना आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है कि 510 ग्राम नमक और पानी के मिश्रण में 25% पानी है। अब ध्यान से समझिए, यहाँ पर आपको टोटल क्वांटिटी दे दी गई है 510 ग्राम नमक और पानी का मिश्रण है, इसमें 25% पानी है। आगे बढ़ते हैं, अगला इस प्रश्न को पढ़ते हैं। कितना पानी मिश्रण से वाष्प द्वारा उड़ाया जाए कि मिश्रण में पानी 15% रह जाए। अब देखिए, ये मैंने थोड़ा टिपिकल क्वेश्चन लिया है, इसमें डेटा भी जो है वो थोड़ा सा ऐसा होगा जिससे कैलकुलेशन बढ़ जाएगी। मैं आपको 2 तरीके बताऊंगा, एक शॉर्ट ट्रिक्स जो आपको सभी बुक्स में मिल जाएगी और एक मैं आपको बेसिक तरीका बताऊंगा। तो सबसे पहले हम शॉर्ट ट्रिक की बात कर लेते हैं। यहाँ पर ट्रिक कुछ इस प्रकार से काम करती है कि आपको टोटल क्वांटिटी पता होना चाहिए। तो यहाँ पर टोटल क्वांटिटी को मैं क्यू कह रहा हूँ, यहाँ पर टोटल क्वांटिटी क्यू हो गई। इसके बाद में आपको 2% पता होना चाहिए जो कि यहाँ पर दिए गए हैं। तो सबसे पहले आप m% में से n% को माइनस कर देंगे ऊपर की तरफ और डिवाइड कर देंगे 100 माइनस n%, यानी कि बाद वाले प्रतिशत को। तो इस प्रकार से इसको हम करेंगे तो आंसर आएगा क्यू क्वांटिटी हो जाएगी 510। पहले प्रतिशत में से दूसरे को घटाएंगे, यानी कि 25 में से 15 को घटाएंगे और बटा में 100 माइनस 15 कर देंगे। इस प्रकार से ये हो जाएगा 510 गुणा में 15, 25 में से 15 गया तो 10 बच गया, बटा में 100 में से 15 गया तो 85 बच गया। अब ऐसे आप 17 से काट दीजिए, 17 पंजे 85 और 17 तिया 51। तो इस प्रकार से आप इसे फिर से कैंसिल कर देंगे तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा 60 ग्राम। ये सही आंसर होगा। तो ये इसका आंसर आएगा जो कि डी ऑप्शन पे दिया गया है, 60 ग्राम। अब ये तो शॉर्ट ट्रिक थी, अब मैं आपको बेसिक तरीका बता देता हूँ। यदि आप बेसिक तरीके को जानने में इंटरेस्टेड नहीं है तो वीडियो को आगे स्किप कर सकते हैं। देखिए बेसिक तरीका क्या होगा, मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए इस तरीके में हम क्या करेंगे कि यहाँ पर हमें कुल कहा गया है 510 ग्राम नमक है, नमक और पानी है। इसका मतलब हमें इस मिश्रण में दोनों का योग पता है जो कि है 510। अब यहाँ पर कहा गया है इसमें 25% पानी है। अब इस बात को समझिएगा कि ये 510 हमारे लिए 100% हो गया। अब सबसे पहले आप इस 510 के 2 हिस्से कर लें, जो कि पहला हो जाएगा 25% और दूसरा हो जाएगा 75%। अब देखिए 25% का मतलब होता है 1/4 और 75% का मतलब होता है 3/4। इसका मतलब भिन्न के आधार पर 1/4 हिस्सा पानी का है और 3/4 हिस्सा नमक का है। अब एक काम कर लें आप कि 510 का 1/4 हिस्सा और ये हो जाएगा नमक का हिस्सा 510 का 3/4। अब देखिए आपके पास में क्वांटिटी के रूप में नमक यानी सॉल्ट और वाटर यानी कि पानी का हिस्सा आ चुका है। अब इस प्रकार से हमारे पास जब दोनों हिस्से आ गए हैं तो हम फिर बेसिक से करते हैं। यहाँ पर कहा गया है कितना पानी मिश्रण से वाष्प द्वारा उड़ाया जाए। यहाँ पर प्लस ना करते हुए हम माइनस करेंगे, जिससे कि मिश्रण में पानी 15% रह जाए। यदि पानी 15% रहेगा तो ध्यान से समझें कि यहाँ पर 100% मिश्रण में यदि पानी 15% रहेगा तो बचा हुआ हिस्सा 85% नमक रह जाएगा। इसका मतलब ये रहा हमारे पास नमक का क्वांटिटी। अब आप एक काम करें, सॉल्ट और वाटर का मिश्रण ले लें। हमें सॉल्ट यानी नमक का हिस्सा तो उतना ही रखना है, 510 गुणा 3/4। अब यहाँ पर हम ये कहेंगे कि वाटर का हिस्सा पहले कितना था, तो पहले था 510 1/4। अब इसमें से हमें एक क्वांटिटी को उड़ाना है, हमने मान लिया क्यू उड़ाना है। तो इस प्रकार से जो हिस्सा बनेगा वो 85/15 का होगा। इस प्रकार से 85/15 आप यहाँ पर इसके बराबर रख दीजिए। अब देखिए यदि आपकी कैलकुलेशन बेहतर है तो आप इसको बहुत तेजी से कर पाएंगे। आपको करके बता देता हूँ किस प्रकार से। अब यहाँ पर जो हिस्सा है वो है 510 3/4, इसको मैं वैसा का वैसा ही लिख देता हूँ और यहाँ पर मैं इसे सॉल्व कर देता हूँ। तो मैं यहाँ एलसीएम लूंगा 4,
510 यहाँ पर आ जाएगा माइनस में 4Q बराबर में आ जाएगा, मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ 5 से, तो ये 3 बार कटेगा और ये 17 बार कटेगा। इस प्रकार से ये हो जाएगा 17/3। अब मैं यहाँ पर कैलकुलेशन करते हुए 4 को 4 से कैंसिल कर सकता हूँ। इस प्रकार से क्यों? क्योंकि ये बटे की संख्या है, तो 4 से 4 कैंसिल हो जाएगा। अब बची हुई संख्याएं क्या होगी वो लिख लीजिए। तो यहाँ पर बचेगा 510 गुणा में 3 बटा में 510 माइनस में 4Q बराबर में 17/3। अब ये देखिए यहाँ पर 17 है तो 17 से ये 51 कैंसिल हो जाएगा 3 बार, यानी टोटल 30 बार। अब जो संख्याएं बची हैं उसे मैं इस तरफ लिख रहा हूं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बचा हुआ है 30 गुणा में 3, ये वाला 3 भी जो है गुणा हो जाएगा इसके साथ तिर्यक गुणा में, बराबर में यहाँ पर कुछ भी नहीं बचा, तो यहाँ पर आ जाएगा 510 माइनस में 4Q। अब इसको आप सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा 270 बराबर में 510 माइनस में 4Q। अब देखिए इस 270 को इस तरफ लेकर के आ जाइए, तो यहाँ पर आ जाएगा 4Q बराबर में 510 से घटा दीजिए 270 को। तो इस प्रकार से हम कह देंगे कि यहाँ पर बचने वाली जो क्वांटिटी होगी 240, तो यहाँ पर 510 में से 270 को घटाने पर 240 बचा और यहाँ पर था 4Q। आप इस 4 से कैंसिल कर देंगे इसको 60 बार, तो Q क्वांटिटी आ जाएगी 60 ग्राम, जो कि हम पहले निकाल चुके थे। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये बेसिक तरीका समझ में आया होगा। तो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है कि एक बेईमान ग्वाला दूध में पानी डालकर मिश्रण को दूध के क्रय मूल्य पर बेचने से 25% का लाभ प्राप्त करता है, तो इस मिश्रण में पानी कितना प्रतिशत है? अब देखिए इस प्रकार का क्वेश्चन हम कैसे करेंगे, ध्यान से समझते हैं। पहली बात तो कहा गया है बेईमान ग्वाला है और वो दूध में पानी मिला रहा है और मिश्रण को क्रय मूल्य पर बेचने पर भी 25% का लाभ कमा रहा है। देखिए कोई भी चीज यदि क्रय मूल्य पे बेची जाती है तो ना तो लाभ होता है ना तो हानि होती है, लेकिन इस प्रकार से उसको 25% लाभ कैसे हो रहा है, ध्यान से समझिए। मिल्क अपॉन वाटर यदि हम निकालेंगे तो इसका मतलब वो ये कर रहा है कि 100 लीटर मिल्क में 25 लीटर पानी डाल रहा है। मैं पिछले वीडियो में ये बता चुका हूं कि इस प्रकार बेईमानी वाले क्वेश्चंस जो होते हैं उसमें जितना प्रतिशत पानी का होता है उतना ही प्रतिशत लाभ का होता है, और जितना प्रतिशत लाभ का होता है उतना ही प्रतिशत पानी का होता है। इसका मतलब जितना प्रतिशत पानी उतना प्रतिशत लाभ। तो यहाँ पर हमने समझ लिया कि 25% लाभ कमा रहा है, इसका मतलब उसने 25 लीटर पानी डाला होगा 100 लीटर पे। तो अब इसको कैंसिल कर देते हैं, तो 25 से कम 25 और 25 चौक 100, यानी कि 4:1 यहाँ पर मिल्क और वाटर का अनुपात आ जाएगा, जो कि होगा 4:1। अब देखिए यहाँ पर कुल जो हिस्सा दिया गया है 100%, उसमें 4 भाग जो है वो मिल्क है और 1 भाग पानी है। इस प्रकार से आपसे पूछा गया है मिश्रण में पानी कितना प्रतिशत में, आपको प्रतिशत में निकालना है। तो यहाँ पर ध्यान से समझिए, प्रतिशत का कॉन्सेप्ट होता है आप किसका प्रतिशत निकालना चाहते हैं। यहाँ पर पानी का प्रतिशत, तो पानी के समतुल्य का अनुपात को ऊपर रखिए, यानी कि 1 गुणा कर दीजिए 100 से, और यहाँ पर आप कुल हिस्से में से इनका हिस्सा निकाल रहे हैं, मतलब कि इन दोनों 4 और 1 को जोड़ देंगे, जो कि हो जाएगा 4-1। इस प्रकार से 1/5 गुणा में 100, ये 5 से 100 को आप 20 बार कैंसिल कर देंगे, तो इस प्रकार से आएगा 20% इसका आंसर, यानी कि आंसर होगा सी। मैं उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया होगा किस प्रकार से हमने ये काम किया है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है कि 1 रुपए 50 पैसे और 25 पैसे के 378 सिक्कों के मूल्यों का अनुपात है। यहाँ पर ध्यान से समझिएगा, ये अनुपात जो है ये मूल्यों का है तो 50 पैसे के सिक्कों की संख्या हमें ज्ञात करनी है। देखिए ये एक प्रकार का रिवर्स क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको सिक्कों की कुल संख्या दी हुई है। अब ध्यान से समझिए, यहाँ पर ये जो अनुपात दिया है 13:11:7, ये मूल्यों का अनुपात है, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। अब यदि ये मूल्यों का अनुपात है और आपको सिक्कों की संख्या कुल दे के रखी हुई है, तो सबसे पहले आपको इसको मूल्य को सिक्कों की संख्या में बदलना पड़ेगा। ये हम कैसे करेंगे, ध्यान से समझना। यहाँ पर 13 अनुपात जो है ये 1 रुपए से बन रहा है, तो यहाँ पर एक काम करेंगे, 1 को 13 से गुणा कर देंगे। एक से ही इसलिए करेंगे क्योंकि 1 रुपया पूर्ण रूप से रुपया होता है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर हम 50 पैसे की यदि बात करें तो 11 रुपए मूल्य के रूप में बनना चाहिए, यानी 11 के अनुपात में। अब ध्यान से समझिए, मैं यहाँ पर बता रहा हूँ कि यदि आपको 11 रुपए बनाने हैं 50 पैसे के सिक्कों से, तो इसका मतलब ये होगा कि आप 2 50 पैसे के सिक्के लेंगे, तब जाकर के 1 रुपया बनेगा। तो इस प्रकार से आपको 11 रुपए बनाने के लिए 11 रुपए से दुगने सिक्के लेने पड़ेंगे, क्योंकि यहाँ पर 50 पैसे के 2 सिक्के लेते हैं तब 1 रुपया बनता है। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि 11 रुपए बनाने के लिए
हमें 22 सिक्कों की आवश्यकता पड़ेगी। इसका मतलब यहाँ पर 11 में हम 2 का गुणा करेंगे इसे रुपयों में बदलने के लिए। इसके बाद में अगला आता है 7 के अनुपात में 25 पैसे दिए गए हैं। यहाँ पर हम जानते हैं कि 7 रुपया बनाने के लिए हमें 25 पैसों से 4 सिक्कों से 25 पैसे का गुणा करेंगे, यानी 4 25 पैसे के सिक्के लेंगे तब जाकर के हमारा 1 रुपया कन्वर्ट होगा। तो 1 रुपया बनाने के लिए हमें 4 सिक्के लग रहे हैं, तो 7 रुपया बनाने के लिए हमें 7 गुणा में 4 गुणा में 7 यानी कि टोटल मिलाकर के 28 सिक्कों की आवश्यकता पड़ेगी। इस प्रकार से हम यहाँ पर 7 में गुणा कर देंगे 4 का, क्योंकि 4 सिक्कों से बनता है 25 पैसे के। अब इस प्रकार से हमारे पास नया अनुपात आ जाएगा 13 अनुपात 22 अनुपात 7 चौक 28। अब देखिए ये जो अनुपात आया है हमारे पास में, ये सिक्कों की संख्या का अनुपात है, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। अब देखिए हमारे पास सिक्कों की संख्या का अनुपात भी है और हमारे पास सिक्कों की कुल संख्या भी है। एक एक का हिस्सा निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं, ध्यान से समझिए। आपसे पूछा गया है 50 पैसे के कुल कितने सिक्के हैं। 50 पैसे के समतुल्य का अनुपात 22 है। जिसके बारे में पूछा जाता है उसे ऊपर रखा जाता है, गुणा करते हैं हम योग की राशि से जो कि दी गई है 378। तो यहाँ पर 378 से गुणा कर दिया, और क्योंकि हमने योग की राशि से गुणा किया है इसीलिए हम सभी अनुपातों को नीचे जोड़ देंगे, जो कि होंगे 22 प्लस में 28। इस प्रकार से आप इसे जोड़ते हैं तो यहाँ पर आएगा 8 और 2 10 और 3 13, 2 2 4 और 1 6, तो यहाँ पर आ जाएगा 63 और यहाँ पर 22 और इस प्रकार से 378। अब इसे आप 9 से काट दीजिए, 9 में 7 63, 9 चौक 36 और बच गया 1, 9 दूनी 18, 7 से इसको काटेंगे तो 7 6 42। इस प्रकार से आप 22 को 6 के साथ गुणा करेंगे कि आंसर आएगा 132, जो कि दिया गया है ऑप्शन ए पर। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा किस प्रकार से हमने यहाँ पर पहले मूल्यों के अनुपात से फिर हमने संख्या का अनुपात बनाया है। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा 1 रुपए के मूल्य का अनुपात वही होता है, 50 पैसे के मूल्य का अनुपात दुगना हो जाता है और 25 पैसे के मूल्य का अनुपात 4 गुना हो जाता है, तब हमें सिक्के मिलते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके काम आएगा। कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट लिखिए, बेहतर तरीके से इन वीडियोस को कंप्लीट कर सकूं। यदि किसी प्रकार की कमी हो तो वो भी आप बता सकते हैं ताकि आपको बेहतर मटेरियल मिले। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके काम आया होगा। इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू।